पारास्पाइनल मसल जोटा कि आम स्पाइन दी साइड जो लंबा मसल अच्छी पारास्पाइनल मसल कहते तो यहाँ बहुत स्टिफ हो स्टिफ है कौन मूवमेंट को सब रेस्ट्रिक्ट करुच्ची आम जो भी टर्निंग करूँ कि आगू को नईबा पछू नईबा जो भी आम सब एक्सरसाइज करूँ कि दिन जाक जो सब कम रोचे बेंडिंग फरवर्ड बेंडिंग बैकवर्ड बेंडिंग तो ये जो स्टिफ होची आम कौन कम करने इच्छा हेनी आमको लगे कि ना रेस्ट नंबर टी कम कला हालिया लगे टाणी हवा गोड़ को जिम जिम जा सब तार हूँ सिम्पटम रही है मैडम कहते यहाँ काइफोटिक पोस्चर अच्छे काइफोटिक क्या कहते ना ये जो कर्व होकर रहा काइफोटिक पोस्चर कहते थोरासिक काइफोटिक कहते तो काइफोटिक पोस्चर में कौन ना शोल्डर भी टे राउंडेड अच्छी एमती राउंडेड है जो भी कम कर आगे ना कि साइड मसल गुरा सब टाणी हो तो सहीटा कौन करा ना सर्ट आउट करवा केमती काइरोप्रैक्टिक द्वारा फास्ट देखा कौटी मसल टाइटनेस अच्छी मैडम कहे कौट टाइट लगुच ये अच्छी अच्छी ढिला रख ढिला हाँ ढिला रिलैक्स पूरा ढिला रखु रिलैक्स लंबा निश्वास एवं आम थोरासिक एडजस्टमेंट करेगा रिलैक्स ढिला रखु मैम बॉडी पूरा रिलैक्स रखु